السلام علیکم، آداب عرض، میں ہوں آپ کا میزبان خرم سہیل اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام چائے خانہ۔ امید کرتا ہوں آپ جہاں بھی ہیں خیریت سے ہیں اور ہمارے پروگرام کو دیکھنے کی پوری تیاری سے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کے مہمان بھی خاص ہیں اور آج کی گفتگو بھی خاص ہے، بالخصوص نوجوان نسل میں جن لوگوں کا تعلق میوزک سے ہے یا جو میوزک کے شعبے میں جانا چاہتے ہیں ان کے لیے بہت کچھ ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ میرے آج کے تینوں مہمان، جن کے نام وجی علی، وقاص عظیم اور علی اسد ہیں، تینوں نہ صرف پاپ بلکہ کلاسیکی اور سیمی کلاسیکل دونوں طرح کا، تینوں طرح کا میوزک جانتے بھی ہیں، کام بھی کرتے ہیں اور اس میں بہت زیادہ اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ تو یہ صلاحیتیں کیا ہیں، یہ ٹیلنٹ کیا ہے اور یہ ٹیلنٹ کہاں تک جانا چاہتا ہے، ان کی خواہش کیسے ہیں؟ آپ لوگ سب ٹھیک ٹھاک؟ بہت انرجی میں ہیں، آپ بتائیں کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک، ہم بھی ٹھیک ہیں اور آپ کو دیکھ کے ہمیں بھی جو ہے اپنے آپ کو ہم جوان محسوس ہو رہے ہیں۔ اچھی بات ہے، بہت ضروری ہے۔ بالکل، تو بھائی آپ لوگوں کی چیزیں ابھی دیکھیں اور یوٹیوب پر اور سوشل میڈیا پر بھی آپ تینوں کا کام دیکھنے کو ملتا رہتا ہے۔ آپ تینوں کا تعلق ان آرٹسٹوں سے جا کے سلسلہ یہ ملتا ہے جنہوں نے بہت اسٹرگل کی، بہت محنت کی اور پھر آ کر کہیں آپ سمجھتے ہیں کہ اب اس شعبے میں کسی حد تک آپ نے اپنا مقام بنایا، لیکن ابھی بھی جب آپ سے آف ایئر بھی بات ہو رہی تھی یا جیسے بھی ہم اسٹرگلنگ لوگوں سے بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بہت مشکل ہے اس شعبے میں قدم جمانا، اور جو سیکھا ہوا اور منجا ہوا آرٹسٹ ہے، چاہے وہ پاپ کا ہے، راک کا ہے، چاہے وہ کلاسیکل ہے، سیمی کلاسیکل ہے، اس کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اس سے پہلے بھی کئی موسیقار اور گلوکار ہمارے شو میں آئے اور اس بات پر انہوں نے بھی روشنی ڈالی۔ تو وجی بھائی آپ سے شروع کروں گا، کیا اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے، کیا کہتے ہیں آپ، گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ، آج اس پروگرام میں ہمیں کچھ بولنے کا موقع ملا۔ نہیں نہیں بالکل، ہماری خوش قسمتی۔ اور چکر یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت اسٹرگل کرنی پڑتی ہے، بہت محنت کرنی پڑتی ہے۔ ہمیں کسی کو شاید اس چیز کا علم نہیں ہے کہ کون سی چیز ہٹ ہو جائے گی، کون سی چیز لوگ اسے قبول کر لیں گے۔ بینگ این آرٹسٹ، آپ کا کام صرف ڈلیور کرنا ہے، لوگوں تک پہنچے۔ اچھا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، چونکہ لوگوں تک پہنچنے کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے تو اتنا یہ بھی اتنا آسان نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، سوشل میڈیا کا تو چکر ہے، سوشل میڈیا کے اوپر لوگ کام کر رہے ہیں، مگر سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے نا وہ یہ ہے کہ لوگوں تک کانٹینٹ پہنچے اور لوگ اس کانٹینٹ کو سنیں، اور اگر آرٹسٹ حقیقتاً محنت کر رہا ہے تو اس کی اپریسیشن اس کو ملے۔ وہ اپریسیشن کس سینس میں ملے گی؟ شاید ہم جس دور میں بیٹھے ہیں یہاں پر سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اس کو ویو مل جانا۔ ٹھیک ہے، یعنی سوشل میڈیا پر، یوٹیوب پر، ادھر ادھر سب جگہ جو اتنی ویڈیوز وائرل ہوتی رہتی ہیں، وہاں جینوئن اگر آرٹسٹ کا کام بھی وائرل ہو۔ ایک اور میں آپ کو روکوں گا کہ پہلے ہمارے کیا ہوتا تھا کہ ریکارڈ لیبل سے اور آرٹسٹ کو لانچ کرنے کے لیے، کہ آرٹسٹ کو اتنی زیادہ ایفرٹ اس کو اپنے میوزک میں کرنی ہوتی تھی کہ اس کو فوکس اپنے میوزک پہ دینا ہوتا تھا سارا۔ اب ایسا ہو گیا کہ ہمارے ریکارڈ لیبلس کی بھی ایسی غلطی ہے یہ کہ وہ اپنا سوشل میڈیا پہ انہوں نے ٹرانسفر نہیں کیا۔ جس طرح نہیں، تو وہ لوگ سوشل میڈیا پہ بھی نہیں ہیں، جس طرح سوشل میڈیا پہ سوئچ کرتے ہیں نا، سوئچ نہیں کیا۔ یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ٹی سیریز نے سوئچ کیا، لپس نے سوئچ کیا، تو وہ کتنی بڑی مارکیٹ بن گئی ہے۔ نہیں، ہمارا ای ایم آئی تو سوئچ ہوا ہوا ہے سوشل میڈیا، تو ای ایم آئی، لیکن وہ بہت ہی، وہ اس میں اتنا زیادہ وہ آؤٹ پٹ نہیں دے پا رہا ہے جتنا اس کو دینا چاہیے۔ اب لیبل آپ کو لیتا ہی نہیں ہے نا، اصل میں لیبل لیتا نہیں ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، یہ لیتا نہیں ہے لیبل ہے۔ یہ ہے کہ اس کو ساری چیزیں فوکس خود کرنی ہے، کہ اس کو پروموشن بھی خود سوچنی ہے اپنی، کہ وہ کس طرح سے لوگوں کے سامنے لے کے جائے چیز کو۔ تو اس چیز میں تھوڑے بہت لوگ فرسٹریٹ ہو رہے ہیں، لیکن ہم لوگ تو کافی پرانے دوست ہیں اور ہم لگے ہوئے ہیں اپنا کام کرنے میں۔ ہمارے کام تو ایفرٹ کرنا ہوتا ہے، کچھ پیسے جمع کر کے، ایک آرٹسٹ آڈیو کے پیسے جمع کرتا ہے، پھر وہ کرنے کے بعد وہ آڈیو، چلو کہیں نہ کہیں سے ہو کے وہ آڈیو ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد پھر بیچارہ اس کے نیکسٹ اسٹرگل اس کی شروع ہوتی ہے ویڈیو کے لیے، پھر چلو کچھ کر کے ویڈیو بھی ہو گیا، اب وہ ویڈیو لے کے جائے گا کدھر؟ ہاں صحیح بات ہے، کدھر جائے گا؟ بہت امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیں، ایک دور تھا، یوٹیوب پہ ریلیز کر دے گا یا اپنے فیس بک پہ ڈال دے گا، اس کا خرچہ، اس کی دال روٹی کیسے چلے؟ یہ تو آپ نے کوئی اتنی دکھتی رکھ پہ ہاتھ رکھ دیا ہے نا۔ آپ انڈسٹری اگر چلیں، اگر اس حوالے سے بھی بات کریں، تو پہلی چیز میں اپنا اوپینین دے رہا ہوں،
ये बहुत अरसे से काम दुनिया करती आ रही, म्यूजिक का काम हो रहा है यहाँ पर, मगर माजरत के साथ ये कोई प्रॉपर इंडस्ट्री मौजूद नहीं है यहाँ। यानी आप कह रहे हैं कोई इंडस्ट्री नहीं है, इतना बड़ा देखें उसकी साल का सफर बिल्कुल हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, ये बिल्कुल हो गया। इसमें बेतहाशा लोग आए और एक एरा ऐसा गुजरा है जिसमें कुछ खास चैनल्स ऐसे थे जिन्होंने खास अपने कंटेंट क्रिएट किए, उसमें लोगों ने गाने बनाए, लोगों ने गाने उसके अंदर डाले और वो हिट हो गए, इसमें कोई शक नहीं है। मगर सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इंडस्ट्री कहाँ खड़ी हुई है। अगर क्या मतलब, मुझे तो बड़ी हैरत होती है, कहना पता नहीं मुनासिब है नहीं, अब हो सकता है मेरे बहुत सारे दोस्त मुझसे नाराज़ भी हो जाए, मगर रियलिटी है कि जब वक्त आया ना म्यूज़िक के लिए, कुछ करने के लिए, कुछ काम करने के लिए, तो किसी ने किया नहीं। देखें अभी इन्होंने एक बात बोली, सोशल मीडिया का दौर है जी, रैकेट लेबल ख़त्म हो गया जी। आप क्या समझते हैं कि ये चीज़ ज़रूरी नहीं है? एक आर्टिस्ट है, एक डिजर्विंग आर्टिस्ट है, आप उसे प्रमोट करना चाह रहे हैं, आप उसकी आवाज़ दुनिया तक पहुंचाना चाह रहे हैं, दो मीडियम है अब, या तो ठीक है वो किसी चैनल पे आ जाए या फिर वो किसी सोशल मीडिया की वीडियो के थ्रू आ जाए, ठीक है। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि बहुत ही माजरत के साथ बहुत स्टूपिड सी चीज़ को तो बहुत जल्दी वायरल कर दिया जाता है हमारे इस, मुझे थोड़ा सा लोगों से भी इस मामले में है कि खुदा के वास्ते आप अपने अपने आर्टिस्ट को तो कम से कम उसे सपोर्ट करें। एक आदमी ने मेहनत की है, उसने बेचारे ने किस तरह करके गाना बनाया, उसके बाद वीडियो बनाई, वो आप तक लेकर आया, आप उसे एक व्यू तो दें। यहाँ लोग व्यू देते हुए भी पता नहीं क्या होता है, ये आप किसी को जानते होंगे तो व्यू देंगे ना, बात तो यही है। अगर आर्टिस्ट उसने स्ट्रगल करके ऑडियो वीडियो बना लिया, अपलोड कर दिया, उसका नाम ही नहीं है, उसको जान पहचान कैसे बनती है म्यूजिक के शो में? चैनल ही बन जाना है ही नहीं, लॉबी को ज्वाइन हमारा नहीं, देखिए लॉबी म्यूजिक चैनल भी नहीं है ना, कोई म्यूजिक चैनल है ही नहीं, हां बिल्कुल ऐसी है नहीं, लेकिन ये आ ही रहे हैं ना आर्टिस्ट, अगर वो देखिए वो तो आते रहेंगे, स्टेशन लॉन्च हो सकती है इस सोसाइटी में बतौर गुलूकारा, वो मतलब क्या तरीका है? चले मैं आपसे अगर ये बोलूं, मुझे ऐसा लगता है कि शायद आर्टिस्ट को सुनना नहीं चाहते लोग, उसको देखना चाहते हैं। अच्छा, तो क्या ये बात गलत है या ये सही है? मुझे तो लगता है ये बात बिल्कुल सही है, मुझे तो लगता है बिल्कुल सही है, आर्टिस्ट को देखना चाहते हैं। अच्छा, अब किसी ने शायद आपकी बारीकी पे इतना गौर नहीं करना, आपने क्या मेहनत की है, आपने कहाँ तालीम हासिल की, क्या हल्का फुल्का आपने सुन सुन के सीखा, क्या नहीं सीखा, ये चीज़ें मैटर ही नहीं करती। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप कोई ऐसी चीज़ कर जाएँ कि जो लोग बोले हाँ जी बहुत ही मुख्तलिफ थी, बेशक वो गाना ना हो, ऐसे कुछ माजी में मैंने इस तरह के गाने देखे, वो गाने तो नहीं थे मगर हिट हो गए। हिट होना और लोगों की एक्सेप्टेंस, ये दोनों चीज़ें बहुत मुख्तलिफ हैं। एक आदमी मेहनत कर रहा है, देखें मैं अपने ऊपर रख लेता हूँ, मैंने मेहनत की, मैंने मिसाल के तौर पर नुसरत फ़तेह अली खान साहब को ट्रिब्यूट रेडी किया जी। मैंने पहली चीज़ तो ये मेरे लिए तो ऑनर की बात है कि मैं खान साहब की चीज़ को दोबारा से कुछ कोशिश कर रहा हूँ, मैं एक छोटा सा स्टूडेंट हूँ, ठीक है। मुझे बहुत हैरत के साथ कहना पड़ता है, ज़्यादातर लोग ये मुत्तफिक होंगे दोनों, ज़्यादातर होता ही है कि हमारे यहाँ जब कवर आर्टिस्ट बेचारा कोई कर रहा है तो उसको ठग करके अगर उसने रेडी कर लिया तो उसको लीगल नोटिस भेज देते हैं, लीगल नोटिस आ जाता है, क्योंकि ये बहुत बड़ी मार्केट है। अच्छा, यहाँ करोड़ों रुपए कमा लेगा वो उससे। अच्छा, हाँ उसकी जिंदगी चेंज हो जाएगी, ऐसा हरगिज नहीं है, लीगल नोटिस ऐसा हरगिज भी नहीं है, ऐसा ही है। वो बेचारा तो अपने शौक में गाने को ट्रिब्यूट कर रहा है, देखिए बात बड़ी मुनासिब है। मैं अपना मेरे काबिले एहतराम उस्तादों में से है क्योंकि मैंने खान साहब को सुनकर बहुत सीखा है, ठीक है, तो मैं अगर ये अकीदत रखता हूँ और खान साहब की किसी चीज को रिड्यू करना चाह रहा हूँ तो एज अ ह्यूमन भी मेरे ख्याल में ये राइट बनता है मेरा कि मैं अगर उनको ट्रिब्यूट करना चाहूँ तो मैं दे सकता हूँ, ये मेरा राइट है। मगर मसला क्या है, हमारी इंडस्ट्री के अंदर ठग करके मुझे लीगल नोटिस आ जाएगा, ठीक ऐसा है? बिल्कुल ठीक। चले अभी तक तो नहीं आया, हो सकता है मेरी इस बात के बाद से आ जाए। YouTube पे क्लेम आते हैं, YouTube पे अपलोड करते हैं, आपको जो जो कॉपीराइट ऑनर होता है क्लेम कर देता है, ठीक है, आपका स्ट्राइक डाउन हो जाता है, वीडियो बंद हो जाता है। हाँ तो ऐसा करते हैं, ये खासी हमने गुंजलक गुफ्तगू से आगाज़ कर लिया, हम आपकी स्ट्रगल से शुरू करते हैं ब्रेक से वापस आने के बाद, तो एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ रहिएगा, वापस आके यहीं से सिलसिला जोड़ते हैं गुफ्तगू का। हम बहुत शौक से म्यूज़िक तो सुनते हैं और बहुत उससे लुत्फ भी उठाते हैं, लेकिन ये कभी गौर नहीं किया कि इन गीतों के पीछे कितनी तलखियां हैं, नए गुलूकारों को किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और वो कौन से मसाइब हैं जिनको झेलकर वो उन नगमों तक पहुंचते हैं, जिन नगमों को सुनकर आप झूम उठते हैं।
और आप महसूस करते हैं दिल की गहराई से। वजी भाई, स्ट्रगल के बारे में थोड़ा सा बताएं कि कैसे शुरू हुआ, इस तरफ कैसे आए। आप पाकिस्तान के एक बहुत बड़े म्यूज़िक चैनल के साथ भी आपने काम किया, फिर वो गायब हो गया वो चैनल भी, फिर बीच में आप भी गायब हो गए और फिर आपको बड़ी मुश्किल से पकड़ के वापस लाया गया, कैसे? असल में मैं तो खैर बाई बर्थ ज़रा सुर के साथ अल्लाह ताला ने जोड़ के रखा, जब इस दुनिया में भेजा, शुक्र है मालिक का। उसके बाद फिर मैंने अपनी जो पहली रिकॉर्डिंग थी वो मैं 13 साल का था, तो मैंने वो नात थी वो नात रिकॉर्ड की थी, और स्कूल में मैं नात बड़े शौक से पढ़ता था। तो फिर इसी तरह बात आगे और बढ़ती गई, और उसके बाद मेरे ख़्याल में 97-98 में सिलसिला ऐसा रहा कि मैंने एक बैंड को ज्वाइन किया, अर्श बैंड। अर्श, और उस एरा में अर्श बैंड में मेरे साथ जो गिटारिस्ट थे वो थे अदनान आफाक, और वो एक लिविंग लेजेंड है माशाल्लाह, बिल्कुल मेरे बड़े भाइयों की तरह, और मेरे टीचर भी हैं, तो मेरी दोस्ती भी उनसे। तो मैंने जो जो ज़्यादा लर्निंग मेरा रहा है सिलसिला टाइम पीरियड मैंने अदनान के साथ गुजारा, जो म्यूज़िक मैंने ज़्यादातर अपने देसी के अलावा जो बाहर का सुना, तो मैंने वहाँ पर मैंने अदनान भाई के साथ एक टाइम गुजारा है। ठीक, तो हमने बहुत मेलोडीज़ पे भी काम किया, तो हमने मेरे ख्याल में 2002 के अंदर अपनी वीडियो की थी अर्श की, कोई तन्हाई, मुझे ज़्यादातर लोग शायद उसी हवाले से जानते हैं, कोई तन्हाई हवाले से आपको जानता हूँ, मैं काफ़ी बड़ा फ़ैन भी था। हाँ, और फैन थे इनके, और हम ये बहुत छोटे होते थे, बहुत छोटे होते थे। अच्छा, हाँ, तो उस गाने से माशाल्लाह अल्लाह ताला ने बड़ी इज्जत दी, और उसके बाद आगे सिलसिला और चलना शुरू हुआ। हमने कोई अच्छी खासी मेलोडीज पे काम किया, फिर वो खैर बैंड आपको पता है बैंड को कोई एल्बम लॉन्च की नहीं, हमने करना था मगर वो हो नहीं सका, बैंड डिसॉल्व हो गया। ठीक है, फिर उसके बाद मैं अपने एक और दोस्त के साथ एक बैंड था शराब शराब, तो उसका जो म्यूजिक प्रोड्यूसर था वो और मैं, हम लोग मिले और हमने फिर इंडस्ट्री के लिए काम करना शुरू किया। बड़ा मजेदार काम है वो भी आपका उस दौर वो उस दौर में मैंने ओएसटीज और इस तरह की चीजें बेतहाशा की, तो इसमें कई जिंगल्स, तो बस यहाँ से सफर इस तरीके से आज आपके सामने। बीच में हम नाराज होकर चले गए इंडस्ट्री, लेकिन नाराजगी की बात चले इस पे बहस कर लेते हैं। नहीं बहस नहीं करनी, सिर्फ राय दे दे। नहीं, इस चक्कर ये देखें, मैं एक छोटी सी बात आपसे, एक छोटी सी बात आपके प्रोग्राम के तवस्सुल से एक बात पहुंच जाएगी लोगों तक। देखिए, समझें इस चीज को, एक आदमी अगर हकीकतन आर्टिस्ट तबीयत का इंसान है खुदा के वास्ते, उसको वो रिस्पेक्ट दें यार। बिल्कुल, आपको अंदाजा नहीं है पूरी दुनिया में आर्टिस्ट को बेइंतहा रिस्पेक्ट दी जाती है पूरी दुनिया में। बिल्कुल, देखें हमारे यहाँ तो सबसे बड़ा आर्टिस्ट के साथ तो बड़े सारे मसले लगे हुए, कोई एक चीज थोड़ी, उसे अपना काम भी निकाल के सामने लेकर आना है, और उसे अपना घर भी ऑब्वियसली उसने भी देखना है, वो भी इंसान है, उसकी भी वही नेचुरल वही सारी चीजों से गुजरेगा। बिल्कुल, बेतहाशा चीजें, तो बस डिसअपॉइंटमेंट आपको तब होती है जब आपको शायद लोगों की तरफ से वो पजीराई ना मिले, जैसे अभी थोड़ी देर पहले असद ने कहा है ना कि यहाँ पर कोई ऐसा कोई ऐसी रिकॉर्ड लेबल नहीं है डिजिटल जोन, जबकि आपको पता है इस दौर में कितने पावरफुल हैं। हमारे पड़ोसी मुल्क में ले लें, वहाँ पर इतनी बेतहाशा प्राइवेट कंपनीज हैं जिनके डिजिटल जोन पे सब्सक्राइबर्स जो है ना वो मिलियंस में, वो कैसे हैं? अच्छा, एक बड़ी अजीब सी बात बोलूं, एक मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ रहा, इस मुल्क में जहाँ म्यूजिक पे इतनी बहस कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, सुनते तो यहाँ पर भी सब है, ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पर लिसनर नहीं है, यहाँ लोग सुनते नहीं है, गाना चल रहा होता सुनते तो सब है, अपने रेडियो आप अपनी गाड़ी में जा रहे हैं लगा के बैठे में, मसला सिर्फ इतना है अप्रिसिएशन नहीं देनी। अगर आपको मैंने लिंक भेज दिया तो मुमकिन है आपने देखना ही नहीं, लेकिन आपके पास टाइम ही नहीं है। अगर एप्रिसिएशन देने का मसला होता, हमारे लोगों को अगर एप्रिसिएशन देने की आदत ना होती तो फिर राहत राहत ना बनता, आतिफ आतिफ ना बनता। सर अगर चलें, ये तो एक बहुत ऐसी बात कर दी आपने, यूं तो बेतहाशा खतरनाक एक से खूबसूरत गाने वाला मौजूद है। मैंने आप जिस दौर की बात कर रहे थे जब मैं एक बड़े चैनल से मुंसलिक था, मैं वहाँ जूरी मेंबर भी था जी, तो वहाँ मैंने ऐसी ऐसी आवाज़ें सुनी कि शायद मैं अपने आपको बड़ा ब्लेस्ड समझता हूँ कि मैंने बेइंतहा हसीन आवाज़ें सुनी है। हाँ। मैं उन लोगों में सुनूँ तो, मगर हर आवाज़ सामने नहीं आ गई लोगों के, नहीं आई, और बेतहाशा ऐसे आर्टिस्ट भी थे जो मेरे ख्याल में बेचारे बर्बाद हो गए, तबाह हो गए। देखिए, आवाज़ें बहुत मौजूद हैं। इसका मतलब है आपकी बात से मैं ये समझा कि इंडस्ट्री के जो बड़े ट्रेंड सेटर लोग हैं या जो जिम्मेदार लोग हैं, जो मार्केट के लोग बिल्कुल हैं, उनको एक नई जदीद अहद के मुताबिक चीज़ों में तब्दीलियां करनी चाहिए जो नहीं की गई। मतलब मिसाल दूं, अभी तुक्के में चल रहे हैं, तुक्के पे कि मतलब आग अगर लग गया ना तो मतलब लग गया, नहीं हुआ मतलब जिस तरह एक तरीकेकार है ना काम का, एक सिस्टम है, वो नहीं सिस्टम जो होता है वो नहीं, वो नहीं है। मतलब आर्टिस्ट को ये नहीं पता कि वो कहां जाए, उसको करना क्या करना, या तो वो आर्ट ना करे और वो अपने पैसे बनाना दूसरी किसी चीज से सीख ले, उसके बाद एक ऑप्शन ये,
और एक ऑप्शन ये है कि वो दूसरों से गाइडलाइंस भी बहुत कम है और गाइड करने वाले कोई नहीं होता है कि गाइड किस तरह किस तरीके से आपको अपना लेके चलना है। तो बड़े इस ये वाले अगर यहाँ पे आप ध्यान दिलाएंगे ना लोगों को, यहाँ सिस्टम बन जाए कि आर्टिस्ट को पता भी इसने करना है जाना है। मैं आपको चलें इसकी बड़ी जबरदस्त मिसाल देता हूँ, हम म्यूजिक पे बात कर रहे हैं ना इस टाइम इस प्रोग्राम में, आपको मैं चले जबरदस्त बात बताता हूँ। सिर्फ एक प्रोडक्ट है, नाम नहीं लेते छोड़े, ठीक है, दुनिया जानती है। हाँ। उसने थोड़ी सी मेहनत की, अब उस पर क्या हुआ, उस पर भी माशाल्लाह कुछ हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, ठीक है। और अब ऐसा तो नहीं है ना कि यार और लोग नहीं है। हाँ। देखें बात बड़ी वैलिड है, ये किसी से शिकवा नहीं है, हमें तो है ही नहीं भाई, हम तो अपना वैसे, मैं तो अपना वैसे ही कोई 25 साल का दौर वैसे ही गुजार चुका हूँ, कहीं प्रोडक्शन में कहीं सारी चीजें कर चुके हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि बेतहाशा एक से एक हसीन आवाज मौजूद है और बहुत कुछ नया हो सकता है। अगर मैं आपसे ये बोलूं कि इस एरा को जब 20 साल के बाद डिस्कस किया जाएगा तो इस एरा के हवाले से क्या बात की, क्या क्या बात डिस्कस करेंगे आपके, क्या क्या म्यूजिक हुआ? आप ये डिस्कस करेंगे कि यार इस दौर में ना कवर्स बहुत हुए, कवर्स हुए या रीमेक होता रहा, हुआ ही नहीं। हां रीमेक वो मीडियम में नहीं दिया जा रहा, क्योंकि नए गाने पे कोई लोग रिस्क नहीं लेते हैं, स्पॉन्सरशिप नहीं होती है, वो कहते हैं भाई आप आइस ब्रेकिंग आइटम ले गए हैं। अब उन्होंने टर्म निकाल दिया आइस ब्रेकिंग, मतलब ये तो कोई, ये तो अगर अभी की बात कर रहे हैं तो एक म्यूजिक इंडस्ट्री को अगर कोई चीज सपोर्ट कर रही है ना तो वो हमारी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ड्रामा साइड है। अच्छा, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, इसमें भी बड़े सारे मामला, भाई एक ड्रामा नॉर्मली बन रहा है वो चले करोड़ों में बन रहा है, ठीक है। अब अगर बेचारा म्यूजिक करने वाला उसके टाइटल ट्रैक जी बिल्कुल होता है, सारी चीजें इसमें अच्छे बुरे हर जगह हैं, ठीक है, बात ये नहीं हो रही। म्यूजिक कर रहा है, अगर उस बेचारे ने कहीं आपसे एक हल्का सा अच्छा अमाउंट तलब कर लिया तो उसको बहुत हैरत की नजर से देखा जाता है। अच्छा। ये सच्ची बात बता रहा हूं मैं आपको, ऐसा है। अच्छा, ये शिकवा है कि यार आपकी दो चीजें तो मिलकर ड्रामा कंप्लीट होता है, आपका विजुअल और आपका ऑडियो। आप विजुअल में करोड़ों रुपए लगा रहे हैं, आप ऑडियो वाले को बेचारे को कुछ लाखों में नहीं तोल पा रहे हैं, तो ये कितनी अजीब सी बात है। देखिए मैं बड़ी वैलिड बात कर रहा हूँ, ये वो इश्यूज हैं, शायद इस पे कोई बात नहीं करता। हाँ, इसीलिए हमने आज आपको जहमत दी। अच्छा असद, आप बताइए कि आपका जो स्ट्रगल रहा म्यूजिक का, कैसे आप इस तरफ आए और आगे अब आपकी क्या प्लानिंग है? स्ट्रगल तो अभी ऐसे यहाँ पे तो ऐसे है कि स्ट्रगल तो जाती रहेगी, आगे स्ट्रगल तो पूरी लाइफ करते रहेंगे, क्योंकि बेहतरी की तरफ जाता है इंसान, ठीक है। बिल्कुल ऐसे। तो 2008 में मैंने एक कंपटीशन में हिस्सा लिया था, पेप्सी बैटल ऑफ बैंड, नहीं नहीं उसका नाम था संगीत आइकॉन, जिसका टाइटल सॉन्ग गाया हुआ था वजी, वो भी जी भाई ने वो उसका टाइटल सॉन्ग गाया। पुरानी बात बता रहे हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, 2008 में, ठीक है, संगीत आइकॉन, एक संगीत आइकॉन, ठीक था सिलसिला। तो वो कंपटीशन से स्टार्ट लिया था, उससे पहले बचपने से गाते थे लेकिन कोई इस तरह प्रोफेशनली करने का इस तरह का सोचा हुआ नहीं था, ठीक है। तो 2008 में जब मुझे ऑडिशन हुए और मैं फिर रनर अप था उस शो का, ठीक है, तो वहाँ से मैं और असद अब्बास एक सिंगर हैं, असद अब्बास बिल्कुल, तो वो फर्स्ट आए थे, मैं सेकंड आया था। अच्छा। उसमें तो वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई थी प्रॉपर, और फिर पेप्सी स्मैच भी किया मैंने, पाकिस्तान आइडल भी रिसेंटली 2014 में हुआ था, बिल्कुल बहुत जबरदस्त है। बिल्कुल ऐसे। तो अभी नेक्स्ट भी कलाकार सेशंस एक प्रोग्राम है, वो आने वाला है, ठीक है, नेक्स्ट मंथ इंशाल्लाह, ठीक है। आपका फोकस पॉप पर है, पॉप म्यूजिक? मैं मुझे मतलब मैं जो भी मुझे मजा आता है गाने में या मुझे सुन के अच्छा लगता है, किसी कहीं मैंने कैद नहीं किया हुआ कि मैं यही गाऊंगा या मैं ये नहीं गा पाऊंगा, तो मैं ट्राई करता हूँ, लोगों को अच्छा लगता है, मुझे भी अच्छा लगता है, तो बस ये। तो आप अपनी हैसियत में बतौर आर्टिस्ट अपना डिजिटल जो स्ट्रगल होती है वो आप कर रहे हैं, पेजेस बना रहे हैं? जी वो उसमें मुझे जो पाकिस्तान आइडल के बाद मुझे टाइम लगा, तो वो ये सब चीज़ें खुद सीखने में लगा, ठीक, कि ये किस तरह वर्क करता है, वर्क कर। तो अब मैं उस स्टेज पे आ गया हूँ कि मैंने सारी वर्किंग कर ली गई है, तो अब इंशाल्लाह होपफुली नेक्स्ट ईयर से मैं खुद ही ये चीज़ सीख गया हूँ कि किस तरह एक मुझे अपने आप को खुद किस तरह काम मार्केट वालों के करने का, काम किसी और के करने का वो आपने सीखा। हाँ, गाने भी खुद बनाए हम, ठीक, प्रमोशन के बारे में खुद सोच रहे हैं, हर चीज सोच रहे हैं। जी वकास भाई, आप बताएं कि आपका जो स्ट्रगल है कहाँ कैसे पहुंची, आपने प्रोडक्शन भी की, आपने सिंगिंग भी की, वीडियोस भी बनाए, पड़ोसी मुल्क के साथ कोलैबोरेशन भी करके कुछ गाने किए, तो ये सब बताइए। असल में स्टार्ट तो हर आदमी स्टार्ट जो है ना वो लेता अल्लाह के नाम से ही है, हर किसी का। हाँ, जवाब यही होता है, मैंने नाते शुरू करी उसके बाद गाने शुरू कर दिए। बिल्कुल सही बात है, ऐसे शुरू में होता यही है, क्योंकि घर से इजाज़तें होती नहीं है कि घर वाले सपोर्ट करें, क्योंकि हम जो आर्टिस्ट कम्युनिटी है छोटी सी, हम लोग एबनॉर्मल लोग हैं,
नॉर्मल लोग नहीं है हम लोग, बिल्कुल ठीक, नॉर्मल लोगों में एग्जिस्ट भी नहीं करते हम लोग। क्यों भाई? क्योंकि यहाँ पर ऑफिस जा रहे होते हैं सुबह और हम घर जा रहे होते हैं और हम घर जा रहे होते हैं, कुछ कम किसी और, हम कुछ और है ना। अब हम स्टूडियो से फ्री होते हैं तो बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, सही, बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, नॉर्मल डे शुरू हो जाता है और हमारा खत्म हो जाता है। तो इस सेंस में हम लोग एबनॉर्मल लोग हैं। और बस ऐसे ही स्टार्ट किया, बस स्टार्ट करके फिर वो हमारे एक पाकिस्तान के बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं रहीम शाह जी, वो हमारे मेरे फेवरेट आर्टिस्ट होते थे, जो आज अल्लाह का शुक्र है मैं उनके साथ होता हूँ, ठीक है, मैं मतलब उनकी प्रोडक्शन वगैरह ये सारी चीज़ें कर रहा होता हूँ, ठीक। तो बस ऐसे ही स्टार्ट करते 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 फिर हमारे एक और दोस्त हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, मैं नाम लेना चाहूँगा उनका, मोहम्मद काशिफ केटी, एक हमारा बहुत प्यारा सा भाई हमारा, बेसिकली एक छोटा सा सर्कल है दोस्तों का जो एक दूसरे को सपोर्ट करता है जी। तो वो माशाल्लाह हमारे उस सर्कल का हिस्सा, और हमारे बहुत सारे और भी बहुत सारे दोस्त हैं, ठीक है, मोहम्मद इफ्राहिम अंकल जो है, इफ्राहिम साहब, उनके जो बेटे हैं वो रहमान, हमारा भाइयों की तरह, और उसके साथ काफी लगा रहता है वो मेरे साथ खास। तो यार ये बिल्कुल, ये हमारे वो प्यार करने वाले हैं, तो हमारे कुछ दोस्त अहबाबों का सर्कल है जो शायद हम अभी भी ये काम किए जा रहे हैं, बिल्कुल ठीक, सच्ची बात है। तो वैसे भी छोड़ दिया था, हमने छोड़ दिया था म्यूजिक तो छोड़ के स्विच कर ली थी कि कोई तरीके का काम कर लेते हैं, ये इसमें कुछ भी नहीं है, प्रमोशन ही नहीं है, कुछ है ही नहीं यहाँ पर अभी भी। आप मतलब अंदाजा नहीं लगा सकते कितने सारे आर्टिस्ट ऐसे हैं, आप उनको सुनेंगे और सुनने के बाद आपको अंदाजा होगा कि हम लोग कौन है, सही, मतलब हमारे पास क्या है जो हम यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं, ना हम उनकी तरफ देख रहे हैं, जो ब्रांड्स बन गए हैं बस वही देख रहे हैं और वही चल रहे हैं, ऐसे ही है, सही। नॉर्मल आर्टिस्ट देखता ही नहीं है, बिल्कुल। अच्छा, अब कोक स्टूडियो का नया सीजन शुरू हो रहा है 12वां, और साथ में बहुत सारे नए आर्टिस्ट भी आए, कुछ अच्छा काम भी हुआ, मैंने भी बतौर जर्नलिस्ट उन पर बहुत उनकी तारीफ भी की और बहुत उन्हें क्रिटिसाइज भी किया, अच्छा और बुरा काम जो भी जैसा भी हुआ हमने लिखा और बोला उस पर। अब सीज़न होने जा रहा है और बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, आपको क्या लगता है पाकिस्तानी म्यूज़िक इंडस्ट्री पर कोक स्टूडियो के बाद के ये जो 11 साल हैं इसके असरात कैसे हैं? आया हमारे एक म्यूजिशियन दोस्त के बकौल के सबकी छुट्टी हो गई है, अब हर कोई समझता है यही प्लेटफॉर्म है म्यूज़िक का, जो इस पर नहीं आएगा वो कामयाब नहीं है, कैसा है? बात किसी हद तक तो दुरुस्त है, बड़ी सही बात की है उन्होंने, जिन्होंने भी ये कहा है, ये एक प्लेटफॉर्म, हाँ, असल में ये एक सर्टिफिकेशन बन गया, फंड होना चाहिए, असल में ये एक होता है ना, आप एक होना चाहिए, कोक होना चाहिए, फिर पेप्सी अभी चल रहा है, फांटा भी होना चाहिए, ड्यू भी होना चाहिए, ठीक, वो रेसे ना लगाए, जितना म्यूजिक होगा लोग सुनेंगे, जितना फ्लेवर लोग सुन पाएंगे उनके लिए, ये तो म्यूजिक तो इसलिए, मैं इस पे एक बड़ा अजीब सा ओपिनियन रखता हूँ, वो एक बड़ी मजेदार सी बात यह है कि मुझे ऐसा लगता है म्यूजिक एक ऐसा मीडियम है जिस मीडियम पे मेहनत करने से शायद हर आदमी डरता है, घबराता है। मैं मिसाल दूं, जिस दौर में मैं एक बड़े चैनल से मुंसलिक था, कोई 13-14 चैनल्स ऐसे थे जिनको कंटेंट जाता था हमसे, म्यूजिक का सीन, सर चैनल्स खत्म, बर्बाद हो गया, शायद लोगों को ये सेंस ही नहीं था कि इसको रन कैसे करना, सही, और तस्लीम भी नहीं किया, माजरत के साथ शायद लोग जबरदस्ती बैठे रहे, इदारों को नुकसान हुआ या पता नहीं फायदा हुआ, वल्ला आलम, अल्लाह बेहतर जानता है, मगर म्यूजिक इंडस्ट्री को बहुत नुकसान हुआ और इस कदर नुकसान हुआ कि वो उसका अजाला आज तक भरा नहीं जा सकता। बेतहाशा ऐसे आर्टिस्टों को मैं पर्सनली जानता हूँ जिन्होंने, आप यकीन नहीं करेंगे, मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ रहा है, बहुत खूबसूरत आवाज़ हैं, जब मेरी पर्सनली उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा खुदा के वास्ते यार हम मतलब छोड़ चुके हैं यार म्यूजिक, हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, मैं आपको बिल्कुल सही बात बता रहा हूँ, बहुत अफसोस भी हुआ, और मैं चूंकि मैं भी एक आर्टिस्ट ही हूँ तो मैं अपना एक अलग रिलेशन रखता हूँ सारे आर्टिस्टों से, तो मेरी तकरीबन सबसे रहती थी, ठीक, तो मैं कुछ आवाजें ऐसी थी जो मैं चाहता था कि यार ये आवाजें तो बड़ी आवाजें थी, खूबसूरत, कमाल, और आर्टिस्ट ज्यादातर होता है बीमार होकर मर भी जाता है सर, ऐसा है, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, उनको मतलब वो उनका गाना पूरी बहुत हिट है, वो बेचारे शाहिद अली नुसरत साहब मरहूम जी, ये सियालकोट से थे हमारे, बहुत कमाल आर्टिस्ट, और मैं मजे की बात बताऊं, किसी ने सपोर्ट नहीं किया, बहुत प्यारी बात बोली है वकास ने, वो आर्टिस्ट था जो एक होती ना लेगेसी को आगे बढ़ाना, नुसरत फतेह अली खान साहब की लेगेसी को उस शख्स ने आगे बढ़ाया जिसे पूरी दुनिया में उसने मनवाया। देखिए राहत साहब जो है वो तो रिलेशन में आते हैं, ब्लड रिलेशन में, ठीक है, एक वो होता है जो शागिर्द और शागिर्दों के अंदर सिलसिला बने जी, तो उस शख्स ने, इसमें कोई शक नहीं है, मगर वो देखें वो आज हम में नहीं है, मगर मैं
बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि एक होता है ना, मैंने आज तक उस आदमी को कभी किसी की टीवी पे गाने में भी नहीं देखा, कवर भी नहीं किया ना किसी ने, किसी ने नहीं कवर की उसकी, न्यूज़ भी पता नहीं अगर की है तो शायद लाहौर की हद तक हुई हो। जी एक ब्रेक से वापस आते हैं और गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जोड़ते हैं। चाहे नई नस्ल किसी भी मुल्क में हो, किसी भी शोबे में हो, कोई भी काम कर रही हो, ये तय होता है कि उस काम का मुस्तकबिल वही नई नस्ल होती है। हमारी इंडस्ट्री का, पॉप म्यूज़िक का, सेमी क्लासिकल का, क्लासिकल का, और उसके साथ साथ दीगर शोबों का जो भी म्यूज़िक पाकिस्तान में बन रहा है, एक तरफ अगर कोक स्टूडियो और दीगर फोरम्स हैं जिनकी बात की जाती है, तो दूसरी तरफ ऐसे आर्टिस्ट भी हैं जो आज हमारे स्टूडियो में हैं, जो अपनी आज़ाद और ज़ाती हैसियत में स्ट्रगल करते हैं। और ये आप लोगों का फ़र्ज़ है, देखने वालों का, सुनने वालों का भी, कि अब चूंकि सोशल मीडिया का दौर है, आप इन्हें सपोर्ट करें। और जहां आप इतनी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो किसी काम की नहीं होती उनको आप देखते हैं, वहां कुछ चीज़ें ऐसी भी देख लें जिनके देखने से शायद हमारी बेहतरीन आवाज़ दुनिया तक पहुँचेगी। तो दोस्तों, आपके हौसले को सलाम है कि इसके बावजूद आप म्यूज़िक का काम कर रहे हैं, ये बड़ी खुशी की बात है। और हम अपग्रेड कर रहे हैं, हमें जो जो शिकायत है ना, हम तीनों की मजमूई शिकायत, वो है मैनेजमेंट से। इसमें ये नहीं, हम तो अपना काम कर ही रहे हैं, मतलब हम लोग गाने बना रहे हैं, लिख रहे हैं गाने, काम कर रहे हैं, लेकिन बस ये जो एक शिकायत हम लोग लेकर आए हैं आपके पास, तो वो यही है कि अगर आप ध्यान दिला सकें, कोई ऐसे कोई कोई तो ऐसे लोग होंगे प्लेटफॉर्म बढ़े जो कि वो एक मैनेजमेंट एक सिस्टम बनाए, कि जिस तरह पहले वो करता था कि बड़े बड़े आर्टिस्टों को पीटीवी के बाहर वेट करना होता था जी, और फिर वो अंदर जाते अंदर जा पाते थे, इतना मतलब स्टैंडर्ड रखा हुआ था जी। तो अभी वो जो चीज़ है ना, वो चीज़ थोड़ी सी जा चुकी है अब, कि अब बहुत ज्यादा क्वांटिटी बहुत हो गई है, अब मैं भी शहजाद भी गाना गा सकती हूं। हाँ, सब गा सकते हैं, मतलब जिनको मैंने बताया वो थोड़ी बेहतर गाती हैं। वजी भाई कह रहे हो थोड़ा बेहतर गाती हैं, बेहतर गाती हैं, वो और बेहतर हो जाए तो ज्यादा अच्छी बात है, इसके साथ और बेहतर लगाना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बिल्कुल ठीक। आजकल ये जिसके पास पैसे हैं वो गा सकता है। नहीं देखिए, मैं आपको से बताऊं, ये सब हमारे दोस्त हैं इंडस्ट्री में, खास तौर पर वो हमारी लड़ाई करवा रहे हैं। बात ये, हम हमारे लिए सब इंपॉर्टेंट है, सब काबिल एहतराम है, सब अपनी अपनी जगह पे मेहनत कर रहे हैं, बेतहाशा मीडियम्स पे काम हो रहा है, लेकिन जैसे आपने हमारे हवाले से बात कर रहे हैं, कोई उनको कर पा रहा है ना, नहीं कर सकता, कोई सपोर्ट नहीं करता आपको। पहले ये था कि हाथ पकड़ा स्टार बना दिया, सही। देखिए ये चीज ये इंपॉर्टेंट है, अगर ऐसे लोग निकल के सामने आए जो म्यूजिक को सपोर्ट करें, जो जो कहा कि हाँ यार हम म्यूजिक को सपोर्ट करने के लिए कुछ ये करना चाह रहे हैं, एक्टिविटीज खत्म हो गई हैं। एक दौर ऐसा बीच में आया जब मुल्क के बहुत मामलात खराब थे, तो वो ब्लास्टिंग और इनकी वजह से भी बहुत डैमेज हुई है। मैं आपको सच्ची बात बताऊं, एनओसीज खत्म हो गई, कमर्शियल शोज खत्म हो गए, कॉर्पोरेट सेक्टर पे आ गए, कॉर्पोरेट सेक्टर ने महदूद कर दिया, आर्टिस्ट लिमिटेड हो गए, बड़े मामलात हैं। तो है, इन चीजों की बहाली के लिए कुछ गवर्नमेंट को खास तौर पर सोचना चाहिए, बहुत जरूरी है। देखें ना, जो आर्टिस्ट एक लेवल पे बैठे हुए हैं उनको भी चाहिए कि वो जो दूसरे आर्टिस्ट हाँ, है, ये बड़ी अहम बात, जेन्युइन आर्टिस्ट, ये भी अहम बात, जो जेन्युइन आर्टिस्ट है, आपको लगता है हाँ यार ये स्ट्रगल कर रहा है, ये आर्टिस्ट अच्छा है, ये अच्छा गाता है जी, तो थोड़ा बहुत उसको सपोर्ट कर दें आप। ठीक, मतलब ज्यादा नहीं, आपकी आपकी जो जगह, अब वो ये होता कि यार नीचे से जो आ रहे होते हैं वो भी नीचे, वो भी जो ऊपर पहुंचे हैं वो भी स्ट्रगल से आए, बहुत सारे जो हमारे म्यूजिक डायरेक्टर हैं मतलब नाम पर, उनको वो भी सोशल मीडिया पे एक रेस में लगे हुए हैं, और वो भी मतलब वो भी एक तरह से स्ट्रगल कर रहे हैं उस प्लेटफॉर्म में, मतलब अपने कदम जमाने की। अच्छा, तो ये उनको भी अपने ओन पे ही करना पड़ रहा है सब, और ऐसा कोई सीन नहीं है कि वो जिस तरह के रैकेट लेवल में सब मिल बैठ के म्यूजिक डायरेक्टर्स, सिंगर्स, सॉन्ग राइटर्स सब मिलके जो सब काम, वो इंडिविजुअल अपने लिए मेहनत कर रहे हैं, जगह नहीं, साथ नहीं। अच्छा, मजे की बात बताऊं, शायद आपकी नजरों से भी गुजरा हो, और अभी जैसे हमारे लेजेंड्स हैं सजाद भाई की बात कर लें, उन्होंने भी अभी एक प्रोग्राम स्टार्ट किया था, वो ने अपने बलबूते पे किया स्टार्ट। ठीक ठीक है, मेरे बड़े भाइयों की तरह भी है, मेरे टीचर भी हैं, तो चक्कर ये, उन्होंने अपने बलबूते पे एक चीज़ स्टार्ट की और वो लोगों तक पहुंचाई, लोगों में इस तरीके से मेहनत की जा रही है आर्टिस्ट की अपनी तरफ से, अपनी तरफ। मेरा कहने का मकसद यह है कि कुछ ऐसे इदारे या कुछ ऐसे लोग सामने हुकूमत करे, हुकूमत करे या प्राइवेट फर्म्स करें, कुछ भी करें, कॉर्पोरेट सेक्टर करे, आपको पता है कोई इशू नहीं है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। वो तो
आई एम सॉरी टू से वो तो वो चीज़ हम जो आर्टिस्ट एक्सपेक्ट करते हैं उन लोगों से कि वहाँ से वो नहीं जो माहौल होना चाहिए वो आई एम सॉरी टू से तो वो वहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है. ऐसा लगता है कि मैं किसी पुरानी जगह चला गया हूँ और ये 2019 नहीं है. अच्छा, मुझे शिकायत है उनसे. हाँ शिकायत है क्योंकि जो उनको काम करना चाहिए जो नापा में जिनके पास इस काम के पैसे मिलते हैं हुकूमत की तरफ. हाँ, देखिए कर वो भी रहे. देखिए मैं आपको बताऊं बड़ी अच्छी बात, मतलब अगर आप वो कर भी रहे हैं ना, अगर आप वहाँ चले भी जाते हैं गलती से तो आप वापस वहीं पर आ जाते हैं. वो आप वो कर भी रहे हैं, ऐसा नहीं है. वो कर रहे हैं, वो लगे में कुछ नहीं. अगर फैकल्टी के हवाले से बात की जाए, हमारे कुछ हैं जैसे जी, तो वो अब वो कर भी रहे हैं. ये बताऊं वो वाली बात है, जिस तरह मेयर कराची है जिस तरह वो है नाम के, मतलब मगर वो नजर नहीं कर पा रहे. वो मतलब चाह तो रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे. इसी तरह से ये कथा कलामी माफ, ये ऐसे इश्यूज हैं. सारी रात भी हम गुफ्तगू करते रहे सर. म्यूजिक पे तो आप बेशक एक महीना बैठे रहेंगे. हम एक बार और आएंगे, कोशिश करूंगा नेपा और आर्ट्स काउंसिल में से भी किसी को बुलाऊं और आपको भी बिठाऊं. जरूर जरूर बिल्कुल. और फिर जरा बात हो और कोक स्टूडियो का भी कोई नुमाइंदा आना चाहे तो मोस्ट वेलकम. हम किसी पे तंकीद नहीं करना चाहते, हमारी किसी से भाई सब मेहनत कर रहे हैं. हमें इजाजत लेनी है और जाते जाते मैं चाहूंगा आप में से कोई एक जो है वो हमें कुछ अपनी सुरीली आवाज भी सुनाए. और मैंने अपने देखने वालों से भी इजाजत लेनी है. उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी गुफ्तगू इन दोस्तों की. आप दोस्त भी इजाजत ले लें ताकि फिर हम बहुत शुक्रिया बुलाने के लिए. बहुत शुक्रिया आपका आज आपने इनवाइट किया. बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच. बहुत शुक्रिया. मुलाकात होती है अगले चाय खाने में इसी तरह के और मजेदार मेहमानों के साथ. तो सुनते हैं सुरीली सी आवाज, सुनिए और सर धुनिए. जी एक चंद लाइनें हैं और गुलाम अली खान साहब की गजल है. बिस्मिल्लाह. करूँ न याद मगर किस तरह भुलाऊं उसे. करूँ मगर किस तरह भुला उसे. गजल बहा न करूं और गुनगुना